क्या आपको भी छींक आती है? बिल्कुल ऐसे ही। तो क्या आपने सोचा छींकते समय हमारी आंखें अपने आप बंद क्यों हो जाती है? क्या छींकते समय आंखें खुली रखना खतरनाक होता है? वेल, छींक आना हमारे शरीर का एक नेचुरल डिफेंस सिस्टम है। जब हमारे नाक के अंदर धूल या कोई और बाहरी चीज घुस जाती है तो हमारा दिमाग एक सिग्नल भेजता है, फिर आती है छींक। और जब हम छींकते हैं तो हमारे शरीर का प्रेशर अचानक बहुत तेजी से बाहर निकलता है। उस समय चेहरे के मसल्स, खासकर आंखों के आसपास के मसल्स अपने आप सिकुड़ जाती है, जिससे आंखें बंद हो जाती है, ताकि छींक के तेज प्रेशर से आंखों पर कोई असर न हो। वैज्ञानिकों के अनुसार छींक के दौरान अगर आंखें खुली हो तो कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन हमारा शरीर अपने आप इसे बंद कर देता है, क्योंकि ये बिना सोचे समझे अपने आप होने वाली क्रिया है। कुछ लोग मानते हैं छींकते समय आंखें खुली रखने से आंखें बाहर आ जाएगी, लेकिन ये सफेद झूठ है। ऐसे ही सच जानने के लिए सब्सक्राइब कर लेना।